हर चीज का समाधान गूगल के पास नहीं है, खासकर आपके इनर पीस का। इनर पीस आपको तभी मिल सकता है जब आप भगवत गीता पढ़ेंगे, संत महापुरुषों की कोई बातें हैं, डेली बेसिस पे टाइम टेबल बनाइए कि आप 15 मिनट 20 मिनट कोई अच्छी चीज डालेंगे। दिन भर कचड़ा ही जा रहा है, कान से भी, आँख से भी, मुंह से भी, तो फिर आप कैसे, आपके विचार स्पॉइल नहीं होंगे। आपका कंटेंट भी देख लीजिए, चारों तरफ से नेगेटिव भद्दे चीजें, अश्लील बातें, गालियां, तो आपका कभी भी वो मन जो है वो स्वच्छ नहीं हो सकता। मन की स्वच्छता के लिए आपको पॉजिटिव